हेलो फ्रेंड्स। हाँ दोस्तों, आज का ब्लॉग में स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों अभी बज रहे हैं सुबह के 8:15। आज देखिए दोस्तों, मौसम काफ़ी अच्छा मुझे लग रहा है। ये देखिए थोड़ा बहुत अभी ठीक लग रहा है। अभी बारिश नहीं हुई, रात को थोड़ी बहुत बारिश हो गई भी थी होनी। अभी देखो मौसम थोड़ा ठीक ठाक ही है, कोई बारिश तो नहीं होगी वैसे तो। चलिए फ्रेंड्स, मैं भी ब्रेकफास्ट करने वाला हूँ। है टमाटर की सब्जी मैंने बनाई है, टमाटर की सब्जी और चावल। इसके साथ अचार डाल, ये पहाड़ी खाना होता है हमारा। ये देखिए फ्रेंड्स, बाहर कितनी ज़्यादा बारिश हो रही है। यहाँ देखिए ये बहुत ज़्यादा जो बारिश हो रही है, ये देखो कितनी बारिश हो रही है। अभी आप छाते से जिनकी आवाज़, इसकी आवाज़ सुन सकते हैं अभी। ये देखिए बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। देखिए फ्रेंड, मेरा लेंटर गया, कितना पानी आ गया है। ये यहाँ से आता पानी, थोड़ा बहुत पानी यहाँ से भी आता है। ये देखो कितना पानी आ रहा है। बारिश देखो कितनी लग रही है, बहुत ज़्यादा बारिश लग रही है फ्रेंड्स। जैसे कि मैंने आपको पिछले कल बताया था कि धुंध देखो कैसे छा गई है। ये देखो फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा जो धुंध छा गई है। यहाँ देखो कितनी बारिश है। ये देखो अच्छी खासी तगड़ी बारिश लगी है। हमारा जो थोड़ा सा डंडा गिर गया है यहाँ पे नीचे, ये देखिए। बारिश ज़्यादा, इस बारिश की वजह से हम कहीं घूमने फिरने नहीं जा सकते। मैं आपको आगे ट्रैक पे, आप मेरे साथ जुड़े रहिए। मैं आपको आगे जो है ट्रैक पे लेके दिखाऊंगा आपको। Till I get up, time is barely on our side. और आप ये देख सकते हैं मेरी चित्र को कितनी धुनी छा गई है। ये देखिए पीछे आप कितनी ज़्यादा जो बारिश हो रही है, ये देखिए। चलिए फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स कि मैं आज जो थोड़ा इस टेबल को थोड़ा ठीक करने वाला हूँ। ये देखिए थोड़ा सा ये तो थोड़ा हिलने लग जाता है ना। मैंने इसके ऊपर कंप्यूटर रखा है, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा ठीक करने वाला हूँ। ये देखिए ये थोड़ा सा हिलने लग जाता है, जिसकी वजह से थोड़ा सा मतलब कि बैठने में थोड़ी दिक्कत होती है। ये देखिए थोड़ा सा हिलने लग जाता है। मैं आज इसको ठीक करने वाला हूँ। चलो देखते रहिए वीडियो में। Hold me close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरा सेटअप जो इसका कर लिया है। चलिए फ्रेंड्स, आज के ब्लॉग में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए देखते रहिए माउंटेन ब्लॉगर यूट्यूब चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग।